तो आज हम बना रहे हैं चिकन। तो सबसे पहले ये बताओ कि आप में से किस किस को चिकन खाना पसंद है। तो सबसे पहले तो आप सिंपल सा तड़का लगा लो। तड़का लगा के ऊपर से डाल दो चिकन धोकर धोकर डालकर उसमें मसाले डालो। ये मैंने धनिया डाला था बाद में, आप धनिया वगैरह डालकर इसे सूखा भी खा सकते हो अगर आप चाहो तो, बट सूखा नहीं खाया हमने इसको। पानी, इसमें थोड़ा सा पानी डाला, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है, ज़्यादा मत डालना, एक ही बार में मत डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना। और इसे पकने के लिए रख देना 15 मिनट के लिए। उसके बाद ये हो जाएगा रेडी। आप इसे घर पे चावल के साथ खा सकते हो। इस वीडियो को लाइक कर देना, नीचे रेड कलर का बटन होगा उसे ज़रूर दबा के जाना। बाय बाय, टेक केयर।